शीला जी हमारे साथ जुड़ी हैं, स्वागत है आपका। हेलो। हाँ जी। अरे 3 साल का बच्चा है सर। 3.5 साल का बच्चा है, उसको कब्ज की बहुत शिकायत है। कब्ज की इतना शिकायत। कब्ज? कब्ज की शिकायत है। कभी कभी लैट्रिन से उसको ब्लड दिया जाता है, पेट में कभी दर्द होता है, कभी आँव गिरता है। और ठीक है, ठीक। दूसरा के साथ है कि गला में उसको हमेशा ना ये हो जाता है, दर्द रहता है, जीभ में, कान में भी दर्द रहता है। ठीक है, ठीक है। 3.5 साल उम्र बताई ना? हाँ जी। अच्छा, उस बच्चे को दूध जो पिलाते हैं आप, तो उसमें 1 चम्मच बादाम का तेल मिला दिया करिए। दिन में 1 या 2 बार ये उसके साथ करिए आप, कि जो दूध पीता है उसमें बादाम का मीठा तेल आता है, मालिश वाला नहीं बल्कि मीठा तेल आता है बादाम का, वो मिला दिया करिए। उसे दिन में 2 बार पिलाएं। आप देखेंगे कि बच्चा धीरे धीरे अच्छा होने लगा और उसके कान और गले की तकलीफ भी ठीक होना मुमकिन है।